चिड़े को बहुत पसंद करती थी। उसका नाम मुन्नू चिड़ा था। मुन्नू चिड़े को टुन्नी चिड़िया कहती है, मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगे? मुन्नू चिड़ा कहता है, नहीं, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता, मैं तुम्हें पसंद नहीं करता हूँ, चली जाओ यहाँ से, आज से मेरे सामने भी मत आना तुम। इतना सुनते ही टुन्नी चिड़िया वहाँ से चली जाती है। मुन्नू चिड़े की बात सुनकर टुन्नी चिड़िया को बहुत दुख होता है और वह रोने लगती है। मुझे मुन्नू चिड़े से ये सब नहीं कहना था, अब मुन्नू चिड़ा मुझसे कभी भी बात नहीं करेगा। टुन्नी चिड़िया इतना सोच ही रही थी कि तब तक उसकी माँ मुनमुन चिड़िया आ जाती है। अरे टुन्नी बेटा, तुम क्यों रो रही हो, क्या हुआ तुम्हें? कुछ बोलोगी या अकेली बैठी बैठी रोती रहोगी? माँ, मुन्नू चिड़ा मुझे पसंद नहीं करता, उसने बोला वो मेरा दोस्त नहीं है, अब मैं क्या करूँ? क्या करोगी का क्या मतलब है? तुम पढ़ लिख के बड़ी इंसान बनो। अब चलो यहाँ से और अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो। तुम्हें डॉक्टरी की पढ़ाई पूरी करने अमेरिका जाना है, जाओ उसकी तैयारी करो जाके। ठीक है माँ, आप जैसा बोलती है मैं वैसा ही करूँगी, चलो चलते। ऐसा कहकर वो वहाँ से चले जाते हैं और टुन्नी चिड़िया अमेरिका चली जाती है। उसकी माँ रोने लगती है, अब मेरी बेटी चली गई, मैं अकेली कैसे रहूंगी? पर मुझे हिम्मत नहीं हारनी है, मुझे मेरी बेटी को बड़ा इंसान बनाना है, इसलिए मैं अकेली रहूंगी। ऐसे ही दिन गुजरते जाते हैं और टुन्नी की माँ उसकी राह देखती रहती है। कुछ ही दिनों में क्रिसमस आने वाला था। मुनमुन चिड़िया अपने घर को सजाने में लग गई। वह जल्दी जल्दी अपना घर सजाने लगी और उसने क्रिसमस ट्री लाया। क्रिसमस ट्री को अच्छे से सजाया। एक लेटर लिखकर सेंटा क्लॉज के लिए रख दिया। रात को जब सेंटा क्लॉज आएंगे तो मेरा लेटर पढ़ेंगे और मेरी बेटी को जल्द ही वापस मेरे पास ले आएंगे। मुझे मेरी बेटी टुन्नी चिड़िया की बहुत याद आ रही है। सेंटा क्लॉज प्लीज मेरी ये विश पूरी कर देना, प्लीज सेंटा क्लॉज। टुनटुनी चिड़िया घर के अंदर जाके सो जाती है। फिर आधी रात होती है और सेंटा क्लॉज आते हैं। जिंगल बेल जिंगल ऑल द वे। सेंटा क्लॉज मुनमुन चिड़िया की चिट्ठी देखते हैं और देखते हैं कि मुनमुन चिड़िया ने तो कोई गिफ्ट ही नहीं मांगा। सेंटा क्लॉज चिट्ठी पढ़कर मुस्कुरा कर वहां से चले जाते हैं। जंगल के सभी पक्षियों को सेंटा क्लॉज अपने अपने गिफ्ट देते हैं और सुबह हो जाती है। टुनटुनी उठ के घर से बाहर आती है तो देखती है कि टुन्नी चिड़िया घर पे वापस आ गई है। टुन्नी चिड़िया बड़ी डॉक्टर बनकर घर पर वापस आ गई है। टुनटुनी बहुत खुश हो जाती है और इसी तरह सेंटा क्लॉज टुन्नी चिड़िया को टुनटुनी को गिफ्ट के तौर पर देकर चले जाते हैं। मैरी क्रिसमस मेरे प्यारे दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। एक घर में दो चिड़िया रहा करती थी, टुन्नी चिड़िया और रानो चिड़िया। रानो चिड़िया टुन्नी से कहकर जाती है, मैं बाहर जा रही हूँ, तुम कोई बदमाशी मत करना और किसी को परेशान मत करना, मैं अभी वापस आ जाऊंगी। ऐसा कहकर वो वहाँ से चली जाती है। टुन्नी चिड़िया मन में सोचती है, आज मैं किसको परेशान करूं। वह कबूतर के घर चली जाती है। थोड़ी ही देर में वह कबूतर से लड़ाई कर लेती है। कबूतर टुन्नी के घर आता है। रानो बहन बाहर आओ, कहाँ गई आप? देखिए उस टुन्नी ने क्या किया है। उस टुन्नी ने हमारे सारे दाने खा लिए। क्या कह रहे हो कबूतर भैया? टुन्नी ने ऐसा किया? हाँ ऐसा ही किया। तब तक टुन्नी वहाँ आ जाती है। टुन्नी, तुमने बिल्कुल भी सही नहीं किया, माफ़ी मांगो कबूतर भैया से। फिर रानो चिड़िया कबूतर को दाना देती है और कहती है, ये लो, टुन्नी ने जिसका दाना खाया है उन सबको दाना वापस देकर आ जाओ। और फिर वह रानो चिड़िया टुन्नी को बहुत डांटती है और गुस्सा होकर घर से चली जाती है। टुन्नी भी परेशान हो जाती है, पता नहीं रानो चिड़िया कहाँ गई। अब मैं क्या करूँ? मैं कभी भी कोई भी शैतानी नहीं करूँगी। रानो चिड़िया कब घर पर आएगी? तब तक वह सोचती है, दूसरे घर जाकर देखती हूँ, कोई नया रहने आया है। अरे ये तो कोई कबूतरी है या कबूतर है, पता ही नहीं चल रहा। कौन है आप?
मैं कबूतर हूँ, बोलो तुम कौन हो, कहाँ से आई हो। मैं सेनापति की घर से आई हूँ। सेनापति ने तुम्हें बाहर निकालने का आदेश दिया है। चलो इस घर से बाहर निकल जाओ। नहीं नहीं, मुझे बाहर मत निकालो, मैं तुम्हें थोड़ा सा दाना ला कर देता हूँ, प्लीज़ मुझे बाहर मत निकालो। टुन्नी चिड़िया वहाँ से दाना लेकर चली जाती है और बहुत खुश हो जाती है। फिर वह ऐसे ही रोज उस कबूतर को परेशान करती है। कबूतर मन ही मन सोचता है, मैं कहाँ ऐसे जंगल में आकर फंस गया, मैं तो पूरी तरह से परेशान हो गया हूँ। तब तक वहाँ पर बंटी कबूतर आ जाता है। अरे कहाँ गए कबूतर भैया? हाँ हाँ यही हूँ, बोलो कैसे हो तुम? कैसा लग रहा है हमारे जंगल में तुमको? कोई तकलीफ तो नहीं है तुमको? बोलो बोलो, अगर कोई तकलीफ हो तो मुझे बता देना, मैं तुम्हारी सारी तकलीफ दूर कर दूंगा। चिड़िया मुझसे दाना ले जाती है। फिर वह दोनों उसके घर पर जाते हैं। देखो देखो रानो बहन, चिड़िया ने इस कबूतर का भी दाना छीन लिया। ये बहुत ही परेशान करती है सबको। आप ऐसा करो, इसकी शादी करवा दो तो यह हमें परेशान नहीं करेगी। हाँ हाँ, आप सही कह रहे हैं कबूतर भैया, मैं इसकी शादी ही करवा देती हूँ। पर अच्छा कबूतर कहाँ मिलेगा मुझे? ये मेरे पास में ही तो खड़ा है, इससे शादी करवा दो। टुन्नी चिड़िया बहुत ही खुश रहेगी। फिर उस कबूतर की और टुन्नी की शादी हो जाती है और टुन्नी चिड़िया सुधर जाती है। थोड़े दिन बाद उन्हें एक छोटा सा बच्चा होता है। कबूतर बहुत खुश हो जाता है, मेरे कितना प्यारा छोटी सा बच्चा हुआ है। और टुन्नी पूरे दिन उस बच्चे को संभालने में रह जाती है और वह कोई भी बदमाशी नहीं करती है। सो जा बेटा सो जा, लोरी गाऊं मैं, नींदरिया हो गाऊं मैं लोरी खींचूं मम